हेलो फ्रेंड्स, ये चेक करें हमारी काऊ को, जो कलर में बहुत ही प्यारी है। वो और भी जानवर यहाँ पर मौजूद हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे खूबसूरत बकरियाँ। चेक करें, बहुत ही प्यारी काऊ, गाय की असल अच्छी नस्ल है। ये बहुत ही खूबसूरत, माशाल्लाह कितना प्यारी लग रही है। चेक करें इनकी खूबसूरती को। ये बकरी भी प्यारी है माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त